नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आज आपका अपना अलायंस के एक नए और शानदार प्रोडक्ट के साथ, जिसका नाम है अपना अलायंस कप कोल्ड सिरप। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। हम आपके लिए आज लाए हैं अपना अलायंस का एक कप सिरप, जो कि आपको किसी भी प्रकार की खांसी हो, चाहे सूखी खांसी हो, चाहे कफ से रिलेटेड हो, चाहे जितनी पुरानी हो, इसके साथ हमारा ये कफ सिरप आपको दमा रोगी के लिए भी काम करता है, कमजोरी पे भी काम करता है। क्यों करता है दोस्तों? इसके अंदर जो आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज मिलाई गए हैं वो बहुत ही शानदार है और उनका अपने भारतीय हर जगह पर, जहाँ वेद पुराण की हम लोग बात करें, वहाँ पे हमारे इन इंग्रेडिएंट्स को आयुर्वेद में सर्वोत्तम दर्जा दिया गया है। जैसे इसके अंदर के जो पहला इंग्रेडिएंट्स यानी कि आयुर्वेदिक प्रॉपर्टीज पाए जाते हैं वो है अपमार्ग, कांतकारी, वसा, बहरा, पिपली, टंकन, शोध, कट्ठा, नौसादर, पुदीना सत्व और लौंग का आयल, जो कि हमारे शरीर के लिए हमारे स्टेमिना को बूस्ट करती है, कफ को छाट करके हमारे खांसी को चाहे जितनी पुरानी हो उसको ये दूर करती है। सो आप यही बने रहें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए। आपके लिए हम समय समय पर नए प्रोडक्ट्स लॉन्च करते रहेंगे और आपको ढेर सारी जानकारी देंगे। सो बेस्ट ऑफ लक।